हेलो, राम राम दोस्तों। कैसे आप लोग? सब लोग बढ़िया होंगे। कौन कौन इस रास्ते आया है दोस्तों? कौन कौन इस घाट को जानता है? जो भी इस घाट के बारे में जानता हो वो बताए। ये कौन सा घाट है और कहाँ पे है? ये घाट कोई बड़ा घाट नहीं है, छोटा मोटा ही घाट है। लेकिन ये कहाँ पे है और कौन कौन इस रास्ते से गया है, वो ज़रूर एक बार कमेंट करके बताए दोस्तों। धन्यवाद।